क्या आपने कभी सोचा है कि वॉशिंग मशीन अंदर से कैसे काम करती है? सबसे पहले जब आप मशीन ऑन करते हैं तो इनलेट वाल्व खुलता है और पानी ड्रम में भरता है। डिटर्जेंट घुल जाता है, साबुन वाला घोल बनता है। फिर मोटर ड्रम को आगे पीछे घुमाती है, कपड़े टकराते हैं, रगड़ खाते हैं और गंदगी निकलती है। उसके बाद मशीन पानी निकाल देती है और साफ पानी से रिंस करती है। अंत में आता है स्पिन मोड कर। ड्रम बहुत तेज घूमता है और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पानी को बाहर फेंक देती है। और बस आपके कपड़े साफ और लगभग सूखे तैयार हो जाते हैं। ये जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।